हेलो दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पर। देखिए, एक बहुत बड़ी खुशखबरी जो आरआरबी की तरफ से आ गई है दोस्तों। और वो क्या है कि एनटीपीसी का जो टाइपिंग रेट था लेवल 5 और लेवल 2 के लिए दोस्तों, वो आउट हो चुका है। आप जाके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके चेक कर सकते हैं दोस्तों। तो जल्दी जाइए और वेबसाइट पर चेक कीजिए। देखिए, वैसे तो अभी बहुत बिजी साइट चल रही होगी, तो अभी धीरे धीरे सभी जो जोन का नहीं खुला है रिजल्ट धीरे धीरे खुल जाएगा। अभी सिलीगुड़ी का खुल चुका है, 2-3 का और खुल चुका है दोस्तों। तो आप जाइए और रिजल्ट अपना चेक कीजिए, और लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा दोस्तों। वहाँ से आप जाके अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। सिर्फ उसमें इतना दिखाएगा क्वालिफाइड और नॉट क्वालिफाइड फॉर द नेक्स्ट लेवल। ठीक है, इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बहुत ही जल्द लेवल 5 का और लेवल 2 का, फिर लेवल 3 का, इस तरह से रिजल्ट आने वाले हैं दोस्तों। ठीक है, लेवल 6 का तो सारा जो प्रोसीजर है वो फिनिश हो चुका है दोस्तों, ज्वाइनिंग बाकी है उसमें। तो आप बस वेट करते रहिए, और वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और कमेंट करें दोस्तों, शेयर करें दोस्तों में। धन्यवाद, जय हिंद।